नो ये देखो यहाँ पर तो गुड़िया है। ओ नो ये देखो ये तो गुड़िया की छोटी वाली बहन है। ओ नो ये देखो लगता है गुड़िया को भूख लगी है। चलो स्पाइडरमैन हमें गुड़िया के लिए खाने के लिए लाना पड़ेगा। चलो यहाँ से चलते हैं और डंपर पर बैठ जाते हैं। वाह ये देखो कितनी प्यारी डंपर है। ये तो ग्रीन कलर की रेड कलर की डंपर। यहाँ पर तो स्पाइडरमैन भी है। चलो यहाँ से चलते हैं और गुड़िया के लिए सामान लेकर आते हैं, खाने का सामान। वाह ये देखो यहाँ पर तो कितना सारा सामान है। वाह ये देखो पार्ले जी, ओरियो, किंडर जो है। यहाँ पर तो दुकान वाले भैया भी हैं। चलो ये सारा सामान ले लेंगे दुकान वाले भैया से। चलो पूछते हैं ये कितने का है। इसके लिए तो पैसे देने होंगे। वाह ये देखो हमने 100 रुपए दे दिए और ये सारा सामान रख लेंगे अपनी डंपर पर गुड़िया के लिए। वाह ये देखो कितना प्यारा बर्गर है ये तो। वाह चलो इसको डंपर पर लाद लेते हैं। वाह ये कितना प्यारा लग रहा है। ये देखो यहाँ पर तो कुरकुरे बड़ा वाला पार्ले जी बिस्कुट भी है। चलो इसको भी रख लेते हैं अपनी डंपर पे। वाह ये देखो कितना प्यारा नाइस। ये देखो यहाँ पर तो किंडर जो है भी है। यहाँ पर तो गुड्डा भी बना है ब्लू कलर का किंडर जो है। वाह ये देखो रेड कलर का। ये देखो पिज्जा। वाह यम यम कितना प्यारा लग रहा है ये तो। चलो इसको रख लेते हैं। वाह ये देखो ओरियो बिस्कुट कितना प्यारा। ये देखो चलो इसको भी रख लेते हैं ब्लू कलर का। चलो चलो वाह ये देखो यहाँ पर तो कितनी सारी लॉलीपॉप है। वाह ये देखो चलो इसको भी रख लेते हैं। वाह ये देखो तीन तीन लॉलीपॉप। वाह येलो कलर की लॉलीपॉप, रेड कलर की लॉलीपॉप। ओ नो ये देखो यहाँ पर तो टॉफी भी है। कितनी सारी टॉफी है ये तो। चलो इसको रख लेते हैं। ये देखो बच्चों हमारा प्यारा जेम्स कितना रंगीन है। ये तो कितना कलरफुल है। वाह जेम्स तो बहुत बढ़िया होता है। चलो इसको भी रख लेते हैं। ये तो मम्मी की लिपस्टिक है। चलो चलो वाह ये देखो कितनी प्यारी लग रही है। ये तो घूमती भी है। चलो इसको भी रख लेते हैं। चलो चलो वाह ये देखो यहाँ पर तो टकाटक कुरकुरे भी है। हमारा डंपर पूरी तरह से भर चुका है। चलो अब यहाँ से चलते हैं। चलो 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 वाह हम गुड़िया के पास पहुंच गए हैं। ये देखो गुड़िया हम तुम्हारे लिए कितना सारा सामान लेकर आए हैं। वाह गुड़िया तो बहुत खुश हो गई है। वाह ये देखो हम तुम्हारे लिए जेम्स लेकर आए हैं। वाह ये देखो ओरियो बिस्कुट। वाह ये देखो, वाह ये देखो ओरियो बिस्कुट। चलो यहाँ पर कॉफी बाइट भी रख लेते हैं। ये देखो कितनी सारी टॉफी है। वाह ये देखो यहाँ पर लॉलीपॉप भी है। चलो लॉलीपॉप रख देते हैं। गुड़िया तो बहुत खुश हो गई है लॉलीपॉप देखकर। वाह ये देखो पार्ले जी बिस्कुट। ओ नो ये तो बड़ा वाला पार्ले जी है। ये देखो इसको गुड़िया को दे देते हैं। वाह ये देखो ये तो बर्गर है। इसमें तो आंखें भी बनी है। वाह ये देखो ये तो किंडर जो है। वाह ये कितना प्यारा लग रहा है। इसमें तो गुड्डा भी बना है। चलो इसको गुड़िया को दे देते हैं। वाह गुड़िया तो बहुत खुश हो गई। ये देखो पिज्जा। वाह कितना प्यारा लग रहा है ये तो। ये देखो मम्मी की लिपस्टिक। चलो इसको लगा कर देखते हैं। चलो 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 वाह नाइस। ये देखो वाह बहुत बढ़िया। ये देखो हमने लिपस्टिक यहाँ पर रख दिया है। अब गुड़िया की मम्मी लिपस्टिक लगा लेंगी। ओ नो ये देखो यहाँ पर तो स्पाइडरमैन भी है। वाह ये तो चलता भी है। वाह ये कितना प्यारा लग रहा है। वाह चलो इसको बंद कर देते हैं। चलो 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 वाह ये देखो यहाँ पर तो स्पाइडरमैन, छोटा वाला स्पाइडरमैन। चलो इसको यहाँ पर खड़ा कर देते हैं। वाह प्यारा बच्चों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब करना मत भूलना। सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वाह ये देखो गुड़िया का घर कितना बढ़िया लग रहा है। वाह टाटा।